हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम कौशिक सरकार है। मेरे चैनल फोकस पे आपका स्वागत है। मैं हर दिन एक नए टॉपिक लेके आता हूँ। बायोलॉजी का एक ऐसा टॉपिक जो शायद ही आपको यूट्यूब चैनल में ढूंढने को मिले, लेकिन ये बहुत जरूरी टॉपिक है और ये टॉपिक प्योरली एनसीईआरटी में लिया गया है। चलिए चैनल को शुरू करते हैं, आज की सेशन, आज की लर्निंग को शुरू करते हैं। प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर पसंद आए तो लाइक बटन को दबाइए और अपने दोस्तों को शेयर। शुरू करते हैं आज की टॉपिक। मेरा आज का टॉपिक है प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस से लिया गया ये नाम। ये टॉपिक का नाम है डोमिनेंस इज नॉट एन ऑटोनॉमस फीचर। देखिए, ये चैनल मेरा फोकस और ये क्लास 12 का पेज नंबर 78 पैराग्राफ थर्ड पैराग्राफ से लिया गया ये लाइन। इसका मतलब ये है कि डोमिनेंस डिपेंड्स अपॉन द जी प्रोडक्ट एंड एक्सप्रेशन ऑफ ए पर्टिकुलर फेनोटाइप इज ड्यू टू दैट जीन। अब इसका मतलब क्या हुआ, बहुत आसान भाषा में समझते हैं। लेट अस कंसीडर दिस इज अ ईए। ये डीएनए है और डीएनए के अंदर रहता है जी। तो जी हम जानते हैं जी क्या है, इट इज अ यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस, यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस। इसका मतलब ये है कि ये जो जीन है ये पेरेंट्स टू प्रोजेनी ट्रांसफर होते हैं और ये कंटिन्यूअसली ट्रांसफर होते रहता है। इसीलिए पेरेंट्स की कोई गुण या कोई भी कैरेक्टर वो हमेशा प्रोजेनी में कंटिन्यूअसली ट्रांसफर हो। अब ये जीन कैसे बनते हैं, ऑब्वियसली ये जीन क्लस्टर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स, इसका मतलब क्या है, से फॉर एग्जाम्पल ये डीएनए का एक पिच है और यहाँ पर यहाँ 10 न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं बेस पेयर, जिसको हम बेस पेयर कहते हैं। हम इसी का एग्जांपल लेते हैं, तो 1, 2, 3, 4 and 5 एंड द नेक्स्ट वन आई टेक 1, 2, 3, 4 and 5। सो 10 बेस पेयर है इन ये, इसी को हम लोग एग्जांपल लेते हैं, जबकि ये असली नहीं है, जस्ट फॉर एग्जाम्पल। अब ये जो जीन है, this is the gene. As per Mendelian, what we know that gene has two opposite alleles, that means pair of alleles. So first, pair of alleles, this is 1, 2, 3, 4, and 5. This is a nucleotide part of the gene. Consider this is the allele, allele 1, A1. And the second is the next allele, 1, 2, 3, 4, and 5. Second is the next allele. We consider it allele 2. अब देखिए ये कैसे काम करते हैं, try to understand. It's a very simple thing. This allele, that means the nucleotide or part of the gene, actively takes part in translation in translation, then it produces an active protein. Okay? हाँ, एक बात यह और याद रखिए कि हर जीन ट्रांसलेट नहीं करता, एक डीएनए के अंदर हर जीन ट्रांसलेट नहीं करता। There are two parts of the genes, one which actively translate and other which do not take part in the translation. तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो ये जो एक्टिवली एक्टिव जीन पार्ट है वो एलिन्स है, ये ट्रांसलेशन करेंगे और एक्टिव प्रोटीन देगा। नाउ ये एक्टिव प्रोटीन एक्ट्स ऑन आ सबस्ट्रेट, ये सबस्ट्रेट पे काम करेंगे, रिएक्शन करेंगे, फंक्शन करेंगे एंड आफ्टर दैट दिस सबस्ट्रेट विल कन्वर्ट into another
product. Let us take example. This is why I say which product was this product, yes, product, yes, product. Phenotypically character for X-ray study. Phenotypically expresses the character. So, once more, yes, allele, this allele will actively take part in the translation. Here, active domain they are creating, or here, a substrate function creating, or here, substrate converting into another XYZ product. Here, product you have phenotypically character distributed. The character, which was say one is tallness or basically growth on the organism. You can say things part of the growth expressed during the eye color. Color of the eyes, color of the skin, whatever means. Ye just like example. Ab kya hai ki ye dusre allele ki baat hai. Let us take example of this second allele. Now second allele possibilities do hai. Pehla possibility kya hai? This second allele is same as allele one. The possibility is the same allele as allele A1. That means people. Because now, as for Mendelian, the allele the pair, so it can be same as the allele one, or it can be different than the allele. How different? Inactive allele. That means it produces inactive or less active protein. So it will produce inactive or less active protein. And the case is so. Iska matlab ye hai ki ye to translation nahi karenge. It may not. So I write either it is known translation or इतनी ही कम ट्रांसलेशन करेंगे कि ये इसको इग्नोर कर सकते करेक्ट सो नेग्लिजिबल वी कैन से नेग्लिजिबल पर ट्रांसलेट करेंगे ट्रांसलेट करेंगे तो रिजल्टिंग कैरेक्टर आएगा वो नेग्लिजिबल एक्सप्रेशन नाउ लेट अस एज पर द मेंडेलियन रूल्स और एज पर द जेनेटिक्स व्हाट डू यू से That this active protein is expresses in a capital A. Say for example, capital R, maybe capital T, you can say it's a capital A, whatsoever. In this, it is expressed in a small alphabets, like small r, small t, small a, so on so forth. Iska matlab hai, jab bhi hum kisi cheez ko express kare, तो इसकी दो पॉसिबिलिटीज कैपिटल अ और कैपिटल टी और कैपिटल ए एट द सेम टाइम इट कुड बी स्मॉल अ स्मॉल अ और इट कुड बी स्मॉल बी इट कुड बी स्मॉल ए स्मॉल ए ये तो इसकी दूसरी पहली अगर इसकी सेम कंडीशन होगा तो इसकी थर्ड पॉइंट क्या होगा यानी ये जो कैपिटल अ पहली वन फर्स्ट एल अगर सेकेंड एल अगर सेम एज तो ये कैपिटल अर कैपिटल अर अगर ये दूसरी क्या है दूसरा है आई मीन दूसरी चीज कॉम्बिनेशन में है दूसरी एनिंग किस वाली कॉम्बिनेशन में है तो ये कैपिटल आर के साथ ये स्मॉल आर करेक्ट नाउ इफ द जीन कंडीशन दिस इज द जीन इसमें दो से फॉर एग्जांपल प्रोबेबिलिटी इज कैपिटल आर कैपिटल आर इट वुड बी सो जीन कंडीशन एंड द सेकंड कंडीशन द प्रोबेबिलिटी इज कैपिटल आर एंड स्मॉल आर ये कंडीशन आएगी इसका मतलब है इसलिए जो कैरेक्टर एक्सप्रेशन होगा ये एडिटिव एक्सप्रेशन होगा एडिटिव एक्सप्रेशन होगा और इसकी
जो एक्सप्रेशन होगा वो नॉर्मल एक्सप्रेशन होगा। अब इसका अर्थ क्या है, अगर ये डेट एक्सप्रेशन करते हैं देन इट विल बी द डार्क मैन, लेट अस टेक दिस कलर सो दैट वी कैन अंडरस्टैंड, सो इट विल बी डार्क रे। अगर ये टॉल को एक्सप्रेशन करेंगे तो ये प्योर टॉल होंगे, प्योर टॉल। ये वर्ड हमें मिला है अपने चैप्टर में प्योर टॉल कंडीशंस। सो दिस एक्सप्रेशन इज प्योरली आइडेंटिटी एक्सप्रेशन, बट इन दिस केस देयर विल बी आल्सो एक्सप्रेशन। अब इस कंडीशन में हम इसको देखते हैं, से फॉर एग्जांपल मैं किसी कलर से लेता हूं तो इसको हम रेड कहें, रेड, या इसको हम टॉल कर सकते हैं। Now you can see, students, the color of this red and this color of this red. So it is additive expression, but it is also the expression, but it is a normal red expression or normal tall expression. This condition ko hum kehte hain hybrid condition. We call it as a hybrid condition in the English. दूसरी कैटेगरी, तीसरी कैटेगरी में पूछ सकते हैं, तीसरी वैल्यू इसका मतलब है कि पहला एलिन जो है वो भी इनएक्टिव एंड सेकेंड एलिन जो है वो भी इनएक्टिव। इन दिस कंडीशन फेनोटाइपिक एक्सप्रेशन तो दिखेंगे बट एज इट इज इन लेस और नेग्लिजिबल एक्सप्रेशन इट विल नॉट प्रोड्यूस द रेड। ये अलग वैल्यू है कि ये एलिन जो है मे कंटेन अ डिफरेंट टाइप ऑफ कैरेक्टर्स, लेकिन अगर इसकी स्मॉल डी की बात करें तो इसकी ग्रोथ तो होगा बट इट विल बी कॉल्ड एज अ ड्वार्फ। अगर हम मेजर हिसाब से देखें तो ये पियो टॉल है, ये 5 to 6 feet का, जबकि ये भी टॉल होगा तो ये 4 feet to 5 feet के अंदर भी होगा, टॉल तो होगा लेकिन पियो जैसा। ड्वार्फ की कंडीशन में अप टू 1 feet हो सकते हैं, अप टू 1 feet, यानी कि ग्रोथ तो प्लांट का हो रहा है लेकिन ये उतनी ग्रोथ नहीं देता। इसका मतलब है ये प्योरली एक्टिंग नहीं या प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं। So, इसका मतलब ये है कि थोड़ा बहुत तो एक्टिव है, थोड़ा बहुत तो इसके कैरेक्टर एक्सप्रेशन है, इसके वजह से ये हाइट भी आ रहा है लेकिन 1 feet का हाइट आ रहा है। इसी तरह से जीन प्रोडक्ट में इसके ऑपोजिट वेव्स, रेड की ऑपोजिट कोई कैरेक्टर एक्सप्रेशन करे, से फॉर एग्जाम्पल व्हाइट को एक्सप्रेशन करे तो ये सर, बट रेड इज नॉट बीन एक्सप्रेस और इट इज अ नेग्लिजिबल एक्सप्रेशन। तो इसका मतलब अभी हम ये समझते हैं कि possibility is number one, possibility is number two, which is maximum, and the third possibility is that both the alleles are in the recessive condition, or they have the inactive gene program, sorry, inactive protein. Therefore, if we come to this statement, that dominance is not an autonomous feature, it depends on the gene program, how much active protein the gene is producing, that begins the character of these organisms, or particular character of these organisms. And therefore, expression of particular phenotype is due to that gene. That means, gene actively kitne protein produce kar rahe hain. How much it takes for the active translation? Wo depend karega is ki phenotype ke se. Hopefully, ye sentence jo hai, ye clear one, ye hi genetics ki basic hai. अगर आप किसी को समझ गए तो पूरी जेनेटिक्स आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, करेक्ट। सो यू कैन सी एनी एक्सप्रेशन, चाहे वो मोनोहाइब्रिड एक्सप्रेशन हो, चाहे डाइहाइब्रिड एक्सप्रेशन हो, इन ऑल दिस कंडीशंस आप चाहे तो इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप चाहे तो इसकी नोट्स अपने पास रेडी रख सकते हैं। जैसे डाइहाइब्रिड की कंडीशन में कैपिटल आर स्मॉल आर, कैपिटल वाई स्मॉल वाई, इन दिस बोथ द केस यू विल सी the expression is not pure, but expression is not pure. Therefore, ये जो expression है, it depends on the gene product. ये अलग बात है कि इसकी जो protein translation, जो protein हो रहा है, जो expression हो रहा है, कुछ और है। इसकी जो protein है, translation हो रहा है, कुछ और है। So, it called as a hybrid condition. होपफुली आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, नॉलेज बांटने से बढ़ते हैं। थैंक यू।